हेलो फ्रेंड्स, अब आपको मार्केट में मिलने वाली कफ की गोलियों को इस्तेमाल करने की कोई ज़रूरत नहीं। आज मैं आपसे कफ क्योर करने की होम रेमेडी शेयर कर रही हूँ। इसके लिए 100 ग्राम अदरक को पील करके पेस्ट बनाना है। उसे 1 टीस्पून घी में डाल के पकाना है। फिर उसमें 1 कप पानी, 1 कप शुगर या जैगरी पाउडर आप इस्तेमाल कर सकते हो, 2 स्पून हनी, 1 चुटकी लौंग का पाउडर मिक्स करेंगे। अब इसे एक तार बनने तक बॉईल करना है। अब 1 टीस्पून की हेल्प से बटर पेपर पे या प्लेट में घी लगाकर थोड़ा थोड़ा ड्रॉप गिराना है। ये बहुत गर्म होगा तो इसको हल्का ठंडा होने दें और इसकी गोलियां बना लें। फिर इसे पाउडर शुगर से कोट करके इसे कांच के जार में स्टोर कर लें।